अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों को सिखाने जा रही हूँ कावा, पुदीने का कावा, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त बनता है और बहुत ही इसके फ़ायदे हैं। बच्चे बड़े दोनों इसको पी सकते हैं और बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आइए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले हम लोगों ने इसमें वाटर ऐड करना है। 3 से 4 कप का यहाँ पे मैं पानी ऐड कर रही हूँ। इसमें मैं 1 चम्मच सौंफ का डाल रही हूँ, 1 टेबल स्पून ऑफ सौंफ, फेनिल सीड्स, 5 to 6 में कार्डमम्स डाल रही हूँ, इलायची, ये सिनेमन स्टिक डाल दी है मैंने, दालचीनी एक स्टिक डाल दें आप लोग। थोड़ा सा मैं अदरक डाल रही हूँ, ऐसे चॉप किया हुआ 2-3 स्लाइस उसके पतले पतले काट के डालते हैं या चॉप करके डालते हैं। 14 to 15 मैंने ये मिंट लीव्स ली हैं और ये मैंने 1 टेबल स्पून ऑफ शुगर ऐड कर दिया है। आप इसकी जगह हनी भी ऐड कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त बनता है और आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे हमने अच्छे से बॉईल करना है जब तक इसका कलर ना आ जाए। ये बहुत ही ज़बरदस्त सा बनता है और काफ़ी फ़ायदे हैं इसके। ये बच्चे बड़े सब पी सकते हैं। डाइजेशन के लिए भी बहुत ही अच्छा है। आप लोग इसे ज़रूर बच्चों को दें, बड़ों को दें। इसे बस अच्छे से आप लोगों ने बॉईल करना है ताकि इसका कलर ऐसा आ जाए। अब ये 10 मिनट्स हमने इसे पकाया था। अब ये 10 मिनट्स बाद इसका कलर आ गया है, तो अब हम इसे सर्व करेंगे। तो अब आप देख सकते हैं ये रेडी हो चुका है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अब मैं आऊँगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।